So team, let's leave the past behind and focus on what's ahead. This is the final quarter of this financial year. So this time, anyhow, we have to achieve 100 crores. लगता है मुझे 24 घंटा कॉलिंग ही करना पड़ेगा। तुम लोग कुछ लोगे या मैं कुछ दूं? Let's gear up to achieve this. हमें तो टारगेट पूरा करना है, लेकिन मुझे लगता है खांसी का प्रॉब्लम एड्रेस करना जरूरी है। फिलहाल के लिए यही इंपॉर्टेंट है। खो यही एक मात्र सोल्यूशन है। ड्राई कफ हो या वेट कफ, ये दोनों टाइप्स के लिए इक्वली इफेक्टिव है। मेरा वेट कफ तो गया, अब टारगेट पे फोकस कर पाऊंगा। और मेरे ड्राई कप का ड्रामा भी। खो खांसी भगाए, लाइफ आसान बनाए। आज ही ऑर्डर करें www.zoeticayurvedics.com पर।